बॉडी एकदम रिलैक्स रखेंगे। हाँ, छोड़िए। ओके, छोड़िए। ओके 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 ओके, छोड़िए। ओके, लूज, फिर से छोड़िए। ओके, लंबा सांस, छोड़िए। ओके, ये पैर नहीं नहीं, कमर से उठाइए एक बार। ओके, पैर का वजन पूरा छोड़ दीजिए, एकदम रिलैक्स। हाँ, फिर छोड़ दीजिए। ओके, फिर से। ओके ओके ओके, लंबा सांस, छोड़िए। ओके, छोड़िए। ओके, सीधा। ओके, छोड़िए। रिलैक्स, लंबा सांस, छोड़िए। ओके ओके ओके, एकदम रिलैक्स, एकदम रिलैक्स रखिए। रिलैक्स नहीं रखने से प्रॉब्लम होगा। छोड़िए। ओके, फिर से छोड़िए। ओके ओके, ठीक। हाथ छोड़ दीजिए, एकदम बॉडी रिलैक्स। ओके ओके, ये रिलैक्स, लंबा सांस, छोड़िए। ओके, वन मोर, छोड़िए। ओके, ठीक है, उस तरह। रिलैक्स, रुकिए रुकिए, मैं बता रहा हूँ। हाँ, चलो, लंबा सांस, छोड़ दीजिए। यार एक बार, छोड़ दीजिए। ओके, वेरी गुड। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। ओके, वन मोर, छोड़िए। ओके, बैठ। गर्दन थोड़ा ज्यादा टाइट है। हाँ, इस साइड में नहीं तो कर रहे आज स्टिच कर रहे हैं। छोड़ दीजिए, लंबा सांस, छोड़ दीजिए। ओके, छोड़िए। ओके, रिलैक्स। हाँ, छोड़िए, छोड़ दीजिए पूरा। ओके, वेरी गुड वेरी गुड, एकदम रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स। छोड़िए, आप छोड़ दीजिए, कुछ नहीं करना है, छोड़ दीजिए आप। हाँ हाँ, लंबा सांस, छोड़ दीजिए। ओके, फिर
छोड़ दीजिए। ओके, ठीक है। चलिए हाथ उठाइए तो। हाँ, अभी सिर को उठाइए ऊपर। देखिए पूरा जा रहा है। कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है कि नहीं? हाँ, वो देख लेंगे, वो देख लेंगे हम लोग। ऐसे पूरा स्पाइन में कैसे लग रहा है? ये वाला मोटा मोटी बहुत ठीक हो। लोअर बैक वाला ठीक है। हेलो एवरीवन, माई सेल्फ डॉक्टर सुदीप तखरा। आज रामेश्वर जी है, वो आसानसोल से आए हैं। तो आज उनका सेशन, सेकंड सेशन है। उनका पूरा होल स्पाइन हम लोगों ने मैनिपुलेट किया है। लोअर बैक, मिड बैक, सर्विकल स्पाइन पूरा मैनिपुलेट किया है। तो उनका बोल रहे हैं जैसे लोअर बैक आपका काफी आराम है, राइट? ये पीठ वाला जो पोर्शन, ये भी आराम है। बाकी हम लोगों ने उनको इंस्ट्रक्शन दिया है, आप वो फॉलो कीजिए घर में, ठीक है? ओके, थैंक यू।